जरा सा धनिया मिर्चा भी लाने को बोल दो तो उठा के गाड़ी चल देंगे बन के अक्षय कुमार। मजाल है जो 10 कदम भी बिना उस हाथी के चल रही है लड़का। अरे वो तो ये कहो कि बस नहीं चलता, नहीं तो हगने मूतने भी उसी मोटरसाइकिल से जाए, नरकी नहीं तो। अरे तुम ही एक नौखे के गाड़ी वाले हुए हो क्या? बगल में लक्की भी तो है, आज तक हम उस लड़के को नागिन की तरह गाड़ी फहराते हुए नहीं देखे। और एक ये है पवन पुत्र सत्यम महाराज, जो गाड़ी को गाड़ी नहीं हेलीकॉप्टर समझते हैं, चले जा रहे हैं साए साए हिड़ हिड़ हुड़ुम हुड़ुम। अरे नाग देवता, जान का थोड़ा तो भय रखिए। मोटरसाइकिल भी आदमी खरीदता है तो मोटरसाइकिल जैसा है कि ये खरीदे ऊंट, इसमें पीछे बैठ जाओ तो ऐसा लगता है कि देवी माँ विराजमान है जिनका भक्त विसर्जन करने जा रहा है। अरे भगवान न करे कल को कोई बात हो जाए, अनहोनी हो जाए तो सबसे पहले तो पीछे वाला ही जाएगा ना, लेकिन क्या बोलने का फायदा।